Tejas is an upcoming 2023 Indian film about Tejas Gill, an Indian Air Force pilot. The film's plot is patriotic about women serving in the Indian Air Force as fighter pilots since 2016. The film is written and directed by Sarvesh Mewara and produced by Ronnie Screwvala. Kangana Ranaut plays the lead role. The film is scheduled to be released on 27th of October. भारत को छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं। तेजस मेरे ही स्टूडेंट है। उसे एक मिशन के लिए कंसिडर करो। मिशन आसान है तो बिल्कुल मत भेजना, लेकिन खतरनाक है, डेंजरस है, ऐसा लगे कि ये काम कौन करेगा तो जरूर भेजना। 2001 में जब वाजपेयी जी ने हमारे बनाए हुए एयरक्राफ्ट का नाम तेजस दिया, उसी दिन आकर के बोलती है, पापा मुझे फाइटर पायलट बनना है। तुम क्या चाहती हो? I mean as a soldier. इस देश को अगर माँ की तरह समझकर प्यार नहीं कर सकते, तो वो समझ लो जिसे सबसे ज्यादा प्यार करते हो। वीडियो में पाकिस्तानी टेररिस्ट नजर आ रहे हैं। इस इंडियन इंजीनियर को पश्तून कौन इंजीनियर है? इंडियन स्पाई है। मीर अली एक गांव का नाम है, एक पाकिस्तानी ट्राइबल एरिया है, टेरर का गढ़। और प्रशांत की लोकेशन, उसके पास कुछ इंफॉर्मेशन है, एंड विदाउट डाउट इट इज समथिंग बिग। Sir, I want to be a part of this mission. This is not personal. It is personal for me, sir. Terrorism इस दुनिया में सबके लिए पर्सनल होना चाहिए, तभी इसे इस दुनिया से निकाला जा सकता है। Flight time will be 45 minutes. मैम, प्लान इंडिया से टेक ऑफ करने का नहीं है। फिर एयरक्राफ्ट कहाँ से टेक ऑफ करेंगे? पाकिस्तान से। जरूरी नहीं है हर बार बातचीत होनी चाहिए। जंग के मैदान में अब जंग होनी चाहिए। When in doubt, think about the nation.